بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم لیڈیز اینڈ حضرات. معین اختر آپ کی خدمت میں اس طرح حاضر ہے جس طرح دکان میں گاہک حاضر ہوتا ہے. تو ثابت یہ ہوا کہ زمانہ حاضری کا ہے, چاہے کہیں بھی حاضر ہو جاؤ. اور آج ہمارے اس کیسٹ کی بھی حاضری ہے. ہیرا پروڈکشنز کے پہلے آصف صاحب نے مجھے فون کیا. السلام علیکم. میں نے کہا وعلیکم السلام, معین اختر صاحب سے بات کرنی ہے. میں نے کہا جی بول رہا ہوں. وہ معین بھائی کیسٹ کرنا ہے. اچھا, مجھے اندازہ نہیں تھا کون ہے, لیکن جب یہ پیارا سا نوجوان اچھا سا میرے پاس آیا تو مجھے بڑا پیار آیا اس پہ. تو مجھ سے کہنے لگے معین بھائی وہ میرے والد آپ سے ملنا چاہتے ہیں. میں نے کہا بیٹا آپ کے باپ بھی اسی کام میں ہیں. کہنے لگے بس ہاں میں کیا کروں ابھی, جو کام ڈیڈی کرتے ہیں. میں نے کہا اچھا اچھا, ضرور ان کو لے آئیے, میرے لیے قابل احترام ہے. تو رحیم صاحب آئے ہیرا پروڈکشنز کے, وہ بڑے مزے کے آدمی مجھے لگے. بولا معین بھائی کیسٹ کرنے کی ہے نا, بہت مزیدار کرنے کی ہے نا, آپ کو تو اللہ نے نام دیا نا, میں چاہتا ہوں عید کے اوپر اس کی ریلیز کر دے. اب ایک دم سے میرے سر پہ آ کے انہوں نے کہا کہ, میں نے کہا ابھی میری تیاری نہیں ہے, تھوڑے دن ٹھہر جائیں. بولے نہیں, جو چیز کرنے کی ہے اس کو جلدی کرو. تو اس طرح سے آج آپ میرا یہ کیسٹ سن رہے ہیں. خیر, تو میں کہہ رہا تھا کہ یہ کیسٹ آپ کی خدمت میں حاضر کرنا چاہتے ہیں ہیرا پروڈکشنز کی توسط سے. لیکن یہ صرف میرا یا ہیرا پروڈکشنز کا نہیں, بلکہ یہ آپ کا بھی کیسٹ ہے. اب آپ اس کو نہیں سنیں گے تو میں کچھ بگاڑ تو نہیں سکتا آپ کا. تو آپ لوگ اس کیسٹ کو سنیے گا ضرور. بہن اور بھائیو, آپ کا اپنا اقبال قریشی اور عظما بیگ آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتے ہیں. بہن اور بھائیو, آج ہم آپ کی ملاقات ایک ایسے سیٹ سے کروائیں گے جن کی باتیں سن کر بہت سارے لوگ ناراض ہوں گے اور بہت سارے لوگ, جی ہاں بہت سارے لوگ بہت زیادہ خوش ہوں گے. جی ہاں خواتین و حضرات, یہ سیٹ وہ سیٹ ہیں جن کی نظریں سیاست پر بھی ہیں, کاروبار پر بھی ہیں, حالات حاضرہ پر بھی ہیں, اور جی ہاں خواتین پر بھی ہیں. تو خواتین و حضرات, یہ بڑا ہی خصوصی انٹرویو ہے جس کے مہمان خصوصی ہیں سیٹ معین اختر کاٹھیاواڑی, بڑے پائے کے کھلاڑی, کرکٹ کے اچھے کھلاڑی, شرارت میں ایک دم پلاڑی, نہ کوئی اگاڑی نہ کوئی پچھاڑی. تو خواتین و حضرات تشریف لاتے ہیں سیٹ معین اختر کاٹھیاواڑی. یہ بینک کس نے دیا میوزک کا؟ ہیرا نے. کون ہیرا؟ جن کا ہم کیسٹ کر رہے ہیں. کائے کا کیسٹ؟ یہ کامیڈی کیسٹ. کون کر رہا ہے؟ ہیرا والے. کائے کو یہ مارکیٹ کریں گے. تو کون ہے؟ میں آپ کا اپنا اقبال قریشی. میرا اپنا؟ جی. میرا رشتے دار ہے. جی ہاں. ایسی سرکل کا میرے خاندان میں کوئی نہیں ہے. تو اب تو دیکھ رہے ہیں نا آپ مجھ کو. تو ادھر کیوں ہے؟ میں آپ کا پروگرام ریکارڈ کرنے آیا ہوں. تو کر. یہ بینک کس نے دیا؟ یہ ساؤنڈ ریکارڈسٹ ہے اکبر قریشی. قریشی ہے؟ ہاں جی. اکبر بھی ہے؟ ہاں جی. اس نے بینک دیا ہے؟ جی ہاں. یہ کائے کو بینک دیتے ہو؟ یہ عام زندگی کے اندر کیا بینک کم پڑتے ہیں تم لوگ کو؟ ابھی اخبار کے اندر پڑھو, فلانی جگہ پہ فلانی ڈکیتی ہو گئی بینک, فلانی جگہ پہ گارڈ سے بندوق چھین کے توڑ دی اور 7 لاکھ روپے لے گئے بینک. جی جی جی. ایک منی ویگن جو ہے آدمی ان کے اوپر چڑھ گئی بینک. کتنے بینک پڑتے ہیں زندگی کے اندر, پھر تو اسے کیسٹ میں بھی بینک ڈال رہا ہے. سیٹ صاحب وہ تو دماغی طور پر بینک پڑتے ہیں نا, یہ تو سچ مچ کا میوزیکل بینک. اچھا میوزک کبھی؟ ہاں جی. تو ذرا بینک دے. اچھا جی ایک منٹ, 1 2 3 بولوں پھر بینک دینا. جی رائٹ. 1 2 3. ہاں بینک آ گیا. جی چل بھائی چھوکڑی, اب تو بینک دے میرے اوپر. ہاں سیٹ صاحب, میں آپ کا انٹرویو لینا چاہتی ہوں. مشکل ہے. وہ کیوں؟ میں نے زندگی میں کسی کو کچھ دیا ہی نہیں ہے, ہمیشہ لیا ہے. چلیں ٹھیک ہے, آپ انٹرویو نہ دیں, آپ یوں سمجھے کہ میں آپ کو کوریج دینا چاہتی ہوں, شہرت دینا چاہتی ہوں. تو میرے کو شہرت دے گی؟ جی. تو اللہ تعالیٰ کے کام کرے گی؟ اب کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ. کیسا دیکھ, میں نے اس کو پکڑ لیا نا پوائنٹ کے اوپر. اچھا چل. اچھا آپ یہ فرمائیے کہ آپ کا کاروبار کیا ہے. کیا؟ آپ یہ فرمائیے کہ آپ کا کاروبار کیا ہے, کیونکہ دکان تو آپ کی بہت چھوٹی سی ہے. ہاں. لیکن سنا ہے کہ آپ نے ابھی حال ہی میں کوئی 1.25 کروڑ کا بنگلہ بنایا. تو توڑوا دے. جی میرا. ہاں تو توڑ ڈال, میں بناؤں تو توڑ ڈال اس کو. میری سمجھ میں یہ بات نہیں آتی ہے, یہ انفارمیشن کدھر سے مل جاتی ہے تم لوگ کو. بہرحال میں امپورٹ ایکسپورٹ کرتا ہوں. جی کس چیز کا امپورٹ ایکسپورٹ کرتے ہیں؟ میں ادھر سے جہالت ایکسپورٹ کر رہا ہوں, میں ادھر سے تعلیم امپورٹ کر رہا ہوں. لیکن پھر بھی دیکھنے, علم کی روشنی جو ہے نا وہ زیادہ نہیں پھیلتی ہے, ایسا کیوں ہے؟ خیر آج گرمی بہت بڑھ گئی ہے,
पानी मंगाऊं तेरे लिए? पानी को छोड़ें, आपने शायद मेरा सवाल समझा नहीं सही से। एक बात बताए, तूने सलवार कमीज किधर से सिलवाया? अच्छा सिला है। जी कमीज को छोड़ें, ये बताइए कि ये वही इम्पोर्ट एक्सपोर्ट आप किस चीज का करते हैं? आपने मजाक में डाल दी थी बात। देख मेरा बेटा बहुत जिद कर रहा था, मैंने आखिर उसको पजीरो दिला दी। क्या करें, बच्चे का दिल भी तो तोड़ नहीं सकते ना। अच्छा अच्छा समझ गई, आप गालिबन सवाल का जवाब नहीं देना चाहते। और गालिबन तू बात को समझना नहीं चाहती है। चलें ठीक है, फिर हम कोई और बात करते हैं। आकर अच्छा ये फरमाइए, आपको रंग कौन सा पसंद है? सफेद पाउडर का। जी मेरा मतलब है पाउडर जैसा सफेद रंग। अच्छा और खुशबू? हाय हाय, नए नोटों की खुशबू मेरे को बहुत अच्छी लगती है। अल्लाह बख्शे मेरे वालिद को, ये खुशबू उनको भी बहुत पसंद थी। उसी खुशबू की वजह से उन्हें दोबारा जिंदगी मिली थी। अच्छा वो कैसे? एक बार उनकी हालत सीरियस हो गई थी, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था। वाले साहब ने आँखें खोली, इशारे से मेरे को नज़दीक बुलाया, बोले जल्दी से हजार हजार के नोट सुंगा मेरे को। अच्छा। बस उधर मैंने नोट सुंगाए और उधर मेरा बाप उठ के बैठ गया। ओह तो फिर उनका इंतकाल कैसे हुआ? उनकी जेब से एक चवन्नी गिर गई थी, वो रोड पे झुक के उसको तलाश कर रहे थे, पीछे से एक ट्रक ने आके उनको कुचल दिया। ऐसी जोर की टक्कर मारी है मिंजा मोला। जिस टाइम हमने देखा तो उनके हाथ में हजार का नोट था, मगर उनको सूंघने की मोहलत नहीं मिली, नहीं तो आज वो जरूर जिंदा होते। बहुत अफसोस हुआ। कोई बात नहीं, बाप मेरा मरा है, तेरे को किस बात का अफसोस है? सेठ साहब यूं ही कह दिया था। हाँ। अच्छा ये बताइए कि आपकी पसंदीदा डिश कौन सी है? डिश तो पाकिस्तान में बहुत बनती है, लेकिन मेरे को जापान की डिश ज्यादा पसंद है। इसकी वजह? जापानी डिश के प्रोग्राम बड़े साफ और क्लियर आते हैं। अरे साहब मैं डिश एंटीना की बात नहीं कर रही हूँ। अच्छा मेरा मतलब है कि आपको खानों में क्या पसंद है? दूसरे का माल, मेरा मतलब है मैं दूसरे का माल बड़े शौक से खाता हूँ। आप अभी भी नहीं समझे, यूँ समझिए जैसे किसी को दाल चावल पसंद होते हैं, किसी को शामी कबाब, कोई बिरयानी पसंद करता है, आपको क्या पसंद है? सही सही बताऊँ? जी जी मेरे को कीमा पसंद है। इसकी कोई खास वजह? कीमा को देख के मेरे को रीमा याद आ जाती है, जालिम क्या डांस करती है, अपने तो साले दिल का कीमा कर देती है। वैसे आजकल क्या वो पैसे ले रही है डांस के? जी क्या क्या बात कर रहे हैं आप? नहीं नाराज काहे को रही हूँ, मैं फिल्म बनाना चाहता हूँ, मैं उसका पूछ रहा हूँ कि क्या पेमेंट लेती है, एक फिल्म में काम करने का कितना कावड़िया लेती है। मुझे नहीं पता, ये आप खुद ही पूछ लें। कारोबार का उसूल है, कभी इंटरेस्ट शो नहीं करना चाहिए। अगर आपने इंटरेस्ट शो किया तो अगली पार्टी खाली पीली भाव बढ़ा देती है। वैसे बाबरा भी अवेलेबल है, बल्कि वो तो सुना है 50% रिबेट भी देने को तैयार है। अच्छा छोड़ें, ये बताएं कि आप कारोबार क्या करते हैं? कौन मैं? जी जी आप। मैं वही करता हूँ जो सारे बड़े बड़े वडेरे जमींदार और चौधरी करते हैं, जो असेंबली के मेंबर वजीर और सफीर करते हैं। पहले उनसे पूछो कि अचानक उनके पास करोड़ों रुपये किधर से आ गए, फिर मैं भी बता दूंगा। चल अच्छा सेठ साहब ये बताइए कि आप हमारे यहाँ आने से पहले क्या कर रहे थे? मैं फिल्म देख रहा था, ये देख ये वाली। अच्छा तो आप ऐसी फिल्में देखते? मजबूरी है, मेरा साला मेरे को ऐसी फिल्में ला के देता है। तो आप उसे मना क्यों नहीं करते? उसकी भी मजबूरी है, उसको सब ऐसी फिल्में मिलती हैं। ये तो गालिबन बैंड आइटम है। तेरे को देखना है तो मैं तेरे को भी ला के देता हूँ एक से एक फिल्म। नहीं नहीं इसकी कोई जरूरत नहीं। वो आखिर आपके साले को ये फिल्में मुहैया कौन करता है? आपने टीवी के ऊपर खबरनामे में अक्सर देखा होगा, सिटी कस्टम और लैंड कस्टम वाले कैसेटों का ढेर लगा के उसको काड़ी दिखा देते हैं। जी जी बिल्कुल देखा। वो कैसेट मेरा साला जलाता है। नहीं ऐसे क्या जा सकता है, मैंने तो अपनी आंखों से वो कैसेटें जलती हुई देखी, फिर ये आपके पास कैसे पहुंच जाती हैं? चरिया है तू। क्यों? तू कौन है मालूम है? तू चरिया है। कैसे? अरे कैसेट जलते जरूर हैं, लेकिन वो नहीं जो पकड़े जाते हैं, बल्कि वो जलते हैं जिसके अंदर वो गाना होता है, जिगर छलिए ने दिल घबरा रहा है। तेरा नाम क्या है भाई? जी इकबाल। इकबाल? मैं तेरे को इकबालिया बोलूं? आप सेठ हैं, आप कुछ भी बोल सकते हैं। मैं बोल सकता हूँ? हाँ जी बोल सकते हैं। इकबालिया? जी इकबालिया। जी सेठ साहब कल मेरे मामू का इंतकाल हो गया। ओहो
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मामू मेरा मरा अफसोस तेरे को काहे को हो रहा है। वो तो हर मुसलमान का फर्ज है ना ये पढ़ना। तो मगर शेर साहब अभी कुछ देर पहले तो आप उनका किस्सा सुना रहे थे। वो दूसरे मामू थे। अच्छा अच्छा। दरअसल मेरे नाना ने 4 शादियाँ की थी। मेरे 12 सगे और 47 सौतेले मामू थे। 47? तो आपके नाना करते क्या थे? यही कर मेरा मतलब है कि उनको कुछ करने का टाइम किधर मिलता था। अच्छा अच्छा अच्छा। तो अभी तो आप बता रहे थे सेठ साहब कि आपके मामू का इंतकाल हो गया, तो उनका इंतकाल कैसे हुआ? उन पे बिजली गिरी, 11 फसलियां टूट गई। 11 फसलियां? हाँ। मैंने जिंदगी में पहली बार सुना है कि बिजली गिरने से फसलियां टूटी। आपने बिजली को देखा नहीं मेरी जान, तभी ऐसी बात कर रहे हो। तो आप तो इस तरह कह रहे हैं जैसे आपने बिजली को देखा। एक बार? हाँ। मैं तो उसको 50 बार देख चुका हूँ। 250 पौंड वजन है, मगर फिर भी जालिम कैसा गजब का डांस करती है। क्या मतलब, बिजली और डांस? डांसर है यार बिजली। अच्छा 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 अच्छा। लेकिन वो आपके मामू पर किस तरह गिरी? बिजली डांस कर रही थी। ठीक। मामू कालीन पर गांव तकिए से टेक लगा के डांस देख रहा था। अच्छा। बिजली की अम्मी ने पान की गिलोरी बनाई। बिजली गिलोरी लेकर मामू के पास आई। ठीक। मामू ने मुंह खोला, बिजली ने हाथ बढ़ाया, सही। बिजली का पांव लड़खड़ाया, सही। मामू ने खुद को बचाया मगर नहीं बच सका। बिजली ऊपर, मामू नीचे, कट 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 की 11 आवाज, और मामू की आखिरी आवाज थी, आए मेरी माँ, और फिर मामू ने दम दे दिया। अम्मा ने बिजली को कहा था? नहीं यार, उसको नानी याद आ गई थी। फिर मैंने मामू की कब्र पर शहीद मोहब्बत का कतबा लगा दिया और नीचे एक शेर लिखा। क्या? हसरत उन गुंचों पे जो बिन खिले मुरझा गए। इसमें मैंने करेक्शन की। क्या? हसरत उन गुंचों पे जो खिल के भी मुरझा गए। वाह वाह शेर साहब, यू आर जीनियस। थैंक यू। कोई बात नहीं यार, ये अभी मैंने जो शेर शायरी किए ना, जी जी, मैं कभी कभी ऐसी शायरी करता हूँ इकबालिया, जी जी, कि खोपड़ी फिर जाती है सामने वाले की। सही फरमाया। अभी किधर, मैंने फरमाया नहीं है। तू कौन है तू? नहीं नहीं, मतलब पहला जो शेर कहा साला मेरे को मक्खन लगा रहा है। नहीं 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 शेर साहब, मतलब देखें जो आपने पहले शेर कहा उसके बाद जो आपने अपना शेर सुनाया, अभी उससे पता चलता है कि आपकी मतलब जो जहन है वो काम करता है। आपकी के बाद पोज नहीं देना चाहिए। जी जी। बात का मतलब बदल जाता है। अच्छा जी, समझे जी। अभी सुनो। सुनाइए। अर्थ किया है इरशाद। कौन है, किधर है? आपने कहा ना अर्ज किया है, तो मैंने कहा। मेरा तो कलेजा निकल गया। मैं बोला वो इरशाद आ गया, उसको पैसे देने। मैंने 3.5 लाख रुपए कहे के ये एक चक्कर। क्या? अच्छा, तो फिर अर्ज किया है। जी जी इरशाद। देख तू खुदा के लिए ये इरशाद का नाम मत ले, कोई और नाम ले ले। अर्ज किया है। फरमाइए। मैं ले आफ हूँ, किसी और काम मुझे और था, कोई और है। वाह, ठीक है। हाँ हाँ। मैं लिहाफ हूँ, किसी और का मुझे और था, कोई और है। वाह वाह। मेरी बाबरा तो शरीफ है, तेरी बाबरा कोई और है। वाह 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 शेर साहब, कैसा है शेर? क्या शौक है आपका शेर ना। अभी आगे जोक सुन, अभी आगे जोक सुन। जी जी, शुक्र है तू बोली तो सही। तेरी आवाज से नफरत हो रही थी मेरे को। मेरी आवाज? खैर सुन। मैं लिहाफ हूँ, किसी और का मुझे और था, कोई और है। मेरी बाबरा तो शरीफ है, तेरी बाबरा कोई और है। ठीक। आगे अर्ज किया है इरशाद। फिर इरशाद? मेरा मतलब है इकबाल, आप क्यों वो घबरा जाते हैं? हाँ, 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 जी जी, फरमाइए। फजल बोल दे, नईम बोल दे, शकील बोल दे, कुछ भी बोल दे। नहीं नहीं, आप कहिए। आप तू इरशाद नहीं बोले, मेरी कंटिन्यूटी टूटती है। जी अच्छा ठीक। सुन जी, मैं ले आप हूँ, किसी और का जी जी, मुझे और था, कोई और है। मेरी बाबरा तो शरीफ है, तेरी बाबरा कोई और है। हे अजब निजाम जकात का जी, मेरे मुल्क में, मेरे देश में। हे अजब निजाम जकात का, मेरे मुल्क में, मेरे देश में। इसे काटता कोई और है, इसे बांटता कोई और है। भाई वाह वाह वाह, बहुत बहुत मुकरर मुकरर मुकरर। इसका क्या मतलब है? मेरा मतलब है कि इस शेर को दोबारा पढ़िए। तो क्लियर बोलने दोबारा। हे अजब निजाम जकात का, मेरे मुल्क में, मेरे देश में। इसे काटता कोई और है, इसे बांटता कोई और है। आगे अर्ज किया है इरशाद। फिर तेरे शकल पे लानत। सॉरी सॉरी, साला तू इरशाद का रिश्तेदार है क्या? सॉरी। बोल, तू चुप रह, छोकरी तू बोल। जी जी, फरमाइए सेठ साहब। हाँ, किधर था मैं? हाँ, मैं बोल रहा था ये अजब निजाम जकात का, मेरे मुल्क में, मेरे देश में। इसे काटता कोई और है, इसे बांटता कोई और है। ठीक। ये सियासियात का खेल है, ये मुनाफिकों की जेल है।
वाह वाह, ये सियासियत का खेल है, ये मुनाफिकों की जेल है, इधर भोगता कोई और है न काटता कोई और है। बहुत खूब, बहुत खूब काटा सेठ साहब, बहुत अच्छा काटा। कैसे भोगा और कैसे काटा, बहुत अच्छा काटा। माशाल्लाह माशाल्लाह, काटने में माहिर है सेठ। मतलब सेठ कौन है, तू मेरे पे टोंटिंग करता है? नहीं नहीं, मेरा मतलब है कौन, मनु शकल के तू है कौन? मैंने बताया ना, ये कौन है, ये तेरे साथ है? ये हाँ जी, ये मेरे साथ है। तेरा भाई है? नहीं नहीं, हम जी जी कंपेयरिंग करते हैं हम दोनों। ठीक है जी जी, इंटरव्यू की फिजा को खुशगवार रखना चाहिए क्यों? जी जी हाँ बिल्कुल, ये रहेगा तो खुशगवारियत नहीं होगी, मैं बता रहा हूँ। अच्छा नहीं नहीं, आप तो माइंड कर जाते हैं सेठ साहब, असल में चलिए। अच्छा बस सेठ साहब, आप अपने इंटरव्यू में मरहूम मामू का बहुत जिक्र कर रहे हैं, लगता है कि आपको मरहूम से बड़ी मोहब्बत थी। बहुत मोहब्बत थी। कितनी? और कुछ बताऊं मामू के बारे में? अगर आप मुनासिब समझते हैं तो बिस्मिल्लाह। मेरे मामू को हॉलीवुड देखने का बड़ा शौक था। अच्छा, तो फिर उन्होंने हॉलीवुड देखा? सारा गेम पैसे का है बीबी, सारा गेम पैसे का है। तुम्हारी जेब में रोकड़ा हुए ने तो हॉलीवुड खुद तुमको देखने आ जाता है। आपका मतलब है कि आपके मामू ने हॉलीवुड देख लिया? वो मेरे को भी अपने साथ ले गया था, हम दोनों साथ गए थे हॉलीवुड में। अच्छा, मगर मेरे मामू को एक प्रॉब्लम की वजह से हम दोनों को धक्के मार के उधर से निकाला गया। अरे अरे, वो प्रॉब्लम क्या थी? देख, मेरा मामू ही ने जी जी अपने को विक समझता था, वो बालों वाली विक नहीं है जो सर पे पहनते हैं जी जी, बस इस प्रॉब्लम की वजह से धक्के देके निकाल ले गए। लेकिन इस प्रॉब्लम से धक्के देकर निकालने का क्या वास्ता? ताल्लुक है ना भाई, मेरा मामू मुसलसल कोजे के सर पे चढ़ के बैठने की कोशिश कर रहा था, तीन बार फिसल के नीचे गिरा, चौथी दफा हम दोनों को लाते मुक्के मार के बाहर निकाल लिया गया।